व्हील ते कढ़न लगे ने। 4 इन्हें रूसी मंगाए ने और 4 रूसियां नाल कढ़िया जाएगा। 3 पिछे लाए ने ते 1 अगे ला रहे हैं। दिखाने किस तरह कढ़ते हैं जी। लग गए ने जी ट्रैक्टर ते जोर लान लगे ने। देख लो फस गया जी, फस गया है, निकल गया। एक ट्रैक्टर ने बस करता है तो बाकी 2 लगे हुए हैं पीछे ते 1 अगे। तीजा भी बस कर गया जी। 2 ट्रैक्टर निकल गया जी। तो कैसी लगी अज की साडी वीडियो तुहानू? अगर अच्छी लगी तो साडे चैनल सबसक्राइब करो तो बैल आइकन नू जरूर दबाओ ताकि साडी इंज दी आने वाली वीडियो तुहाडे तक जरूर पहुँचती रहे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।